आई एम कविता और इस क्लास में हम जानेंगे हार्ड एंड सॉफ्ट साउंड ऑफ लेटर सी। तो कभी कभी यह बहुत ट्रिकी होता है बच्चों के लिए आइडेंटिफाई करना कि सी को कभी हम स कहते हैं, कभी हम क कहते हैं। तो सी के दो साउंड होते हैं, पहला हार्ड साउंड और दूसरा आपका सॉफ्ट साउंड। सो कब हमारा सॉफ्ट होता है और कब हमारा हार्ड साउंड होता है। अगर हमारे लेटर सी के बाद आई, ई और वाई आता है तो हम तब सी को स कहते हैं, और वहीं अगर इनके अलावा कोई भी लेटर आता है तो हम सी को क कहते हैं। जनरली हम सी का हार्ड साउंड ही यूज करते हैं, यानी क वाला साउंड। अब इसको जानते हैं कुछ एग्जाम्पल्स के साथ। तो आप फर्स्ट पिक्चर देखेंगे, ये है केबल, और केबल में आप देखेंगे कि आपका सी के बाद जो लेटर है वो है ए। मींस ये ना तो आपका आई है, ना ही आपका ई है, ना ही आपका वाई है। तो आप इस वाले सी को क कहेंगे, क साउंड। तो ये बना केबल। वहीं अगर आप नेक्स्ट पिक्चर देखेंगे, अगेन देयर इज ए, तो क ए म, कैमल। कैंडल, तो आपके पास अगेन ए है, तो हम इस सी को क कहेंगे, क, ना कि स। अब हमारे पास कैसल है, तो हमने फिर से देखा कि हमारे पास लेटर ए है, तो हम इसे क कहेंगे, कैसल। कैट, ए है तो हम इस सी को क कहेंगे, क एट, कैट। कुछ और एग्जांपल्स देखेंगे। अब ये पिक्चर है कुक का, तो अब की बार हमारा लेटर सी के बाद ओ है। ओ मीन्स अगेन ना तो ये आई है, ना ही ये ई है और ना ही ये वाई है। तो हमें साउंड जो सी का लिखना होगा वो हम क यूज करेंगे, क साउंड। तो ये बना क उ क, कुक। क उ क, कुक। कफ, अब आपका यू है, यानी ना तो ये आई है, ना ई है, ना वाई है। तो आपका ये क्या बन गया, क अ कफ। कॉप, तो ये आपका ओ है, ना तो ये आपका आई, ई और वाई है, तो इसे हम कहेंगे क ओ फ, कॉप। कॉर्न, तो अगेन ओ हैज कम, तो आप इसे कहेंगे क ऑन, कॉर्न। अब हमारा कडल है, तो आप देखेंगे यू है, आपका जो लेटर है सी के बाद वो यू है, तो आप कहेंगे कडल। अब आप देखेंगे कि कोल्ड है, तो अगेन आपके पास ओ लेटर है, तो आप कहेंगे कोल्ड, ओल्ड। अब देखते हैं सॉफ्ट साउंड क्या होता है। सी का सॉफ्ट साउंड तब आता है और उसमें हम स लिखते हैं, स साउंड। सी को हम स कहते हैं। कब कहते हैं, जब हमारे पास सी के बाद आए, ई और वाई होगा, यानी कि सी के बाद सी आई, ऐसे ही सी के बाद सी ई या सी के बाद सी वाई। So let's see some examples. The first picture is of cycle. So आप साइकिल में देखेंगे आपके पास Y है, आपके पास Y है।
तो आपने देखा ये Y है तो इसलिए हमने इसे क्या बोला साई साइकिल। और ये जो C है आपका, इसके बाद क्योंकि L है तो हमने इसे क कहा ना कि स। तो पहला वाला C हमने स कहा क्योंकि उसके बाद Y था, और दूसरा वाला C हमने क कहा क्योंकि उसके बाद L था। Letters other than I, E and Y। नेक्स्ट पिक्चर है सिटी। सिटी में अगेन आप देखेंगे I हैज कम, तो आप इसे कहेंगे सी सीरियल। तो अगेन यू सी हेयर E हैज कम, E है तो आप इसे कहेंगे सीरियल। सेंटिपीड, तो आपने देखा आपके पास लेटर है E, लेटर है आपका E, तो आपने इसे कहा सेंटिपीड। आई होप आपको समझ आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और आपके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है, यू हैव टू राइट मी इन कमेंट्स that whether these words are hard C or soft C words. So first is COME, second is CENT, third is CURL and fourth is CIRCUS. तो ये आप मुझे कमेंट में बताइएगा। आई होप वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।